Can you hear? Can you hear me? Please tell me. क्या आप मुझे सुन सकते हो? क्या बताओ जल्दी से. All right, people. नमस्ते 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 रसगुल्लो. अभी बताओ आवाज आ रही है क्या? Can you people listen to me? आवाज आ रही है क्या? मैं दिख रहा हूं, आवाज आ रही है क्या बताओ? All right, जय शिव शंभो. शुरू करें फिर. तो आज बिफोर आई स्टार्ट आई वुड लाइक टू अंडरस्टैंड फ्यू थिंग्स. आप में से कितने स्टूडेंट्स का अटेम्प्ट ये डिसेंबर 2021 में है? आई रिपीट, हाउ मेनी ऑफ यू आर गोइंग टू गिव द अटेम्प्ट इन द डिसेंबर 2021? प्लीज लेट मी नो फर्स्ट एंड पोस्ट दैट वी विल बी गोइंग अहेड. अच्छा, आई एम ओनली रिक्वेस्टिंग दो स्टूडेंट्स हु आर ज्वाइनिंग टुडे. I am only requesting those students who are joining today. So please let me know how many of you are expected to give your attempt in December 2021. Because my strategy would be different for both the kids. So there are two types of kids which we are expecting in this batch. One is who are going to give their attempt in December 2021. December 2021 and June 2022 or May, you can say May or June, as the case may be, the exam would be conducted. Uske hisab se, please let me know. So you all are new students, that's what you say. All right, perfect. So beta, today I am going to give you only an introductory session today. क्या लिख रहा है? अच्छा, कोई किसी को भी मैसेज नहीं करेगा, राइट? ये जो बच्चा बोल रहा है तरंग वगैरह कि मैं कोई ग्रुप बना रहा हूं और उसके लिए मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, कोई मैसेज ना करे. ऑलराइट, सो अब नाउ जरा ध्यान से सुनना. जो मई 2022 या जून 2022 है, यू डोंट हैव टू वरी मच, क्योंकि आपका सिलेबस आराम से हो जाएगा. तो अभी जहां पर आग लगी है, वेर वी हैव टू फोकस मच इज व्हाट द डिसेंबर 2021 अटेम्प्ट. एंड फॉर दिस पर्टिकुलर रीजन बॉयज एंड गर्ल्स, आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन यू दैट योर पोर्शन वुड बी कवर्ड 60% लाइव एंड 40% वुड बी कवर्ड थ्रू द बैकअप लेक्चर्स which will be provided to you on immediate basis. And you should watch this lecture on day-to-day basis. Only on the basis of that, you can tell that, you know, you'll be able to cover your December 2021 attempt. Okay. Today, I am not going to start with any of the new topics or anything of that sort. And that's the reason I started a little late. We are today going to have a glimpse of what is the syllabus of the accounts and how we are going to go ahead in that. ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि आपको 60% लाइव होगा एंड 40% बैकअप, और आई कैन से रिकॉर्डेड लेक्चर होगा. दिस इज गिवन टू यू सो दैट यू पीपल कैन यू नो प्रोग्रेस विद योर सिलेबस एज पर योर ओन स्पीड एंड यू डोंट हैव टू वेट एंड वॉच कि भाई कब ये सिलेबस कंप्लीट होगा. सो सिलेबस का प्रेशर फिर आपसे हट जाएगा. ऑलराइट, नाउ सेकंड थिंग, हाउ मेनी ऑफ यू आर फ्रॉम साइंस बैकग्राउंड एंड दिस इज योर फर्स्ट क्लास and you are going to give it in December 2021. जो science background से है, जिनके ये first class है, और December 2021 में ये बच्चे exam देने वाले, how many of you are there? Please let me know. इसे कितने students है मुझे बताना. May 22 और June 22 you don't have to worry, आपको सिर्फ only live करना है and relax होके करना है, so you don't have to worry about that. Can we register now for the exam? Not immediately, beta. May 22, 100% live. Okay, so there are few people whose first class is today, what? Is of
CA foundation and you happen to be from science background. So I'll tell you, it is not impossible कि आपका December 2021 का attempt crack होगा कि नहीं होगा. It is not impossible. आराम से हो जाएगा. It just that you know, you need to be in touch with me. First point, आपका एक group बनेगा. आपको मेरे साथ बात करते रहना है continuously, right, regularly, और आपको कुछ और assignment भी दिए जाएंगे and you need to complete that. Apart from that, there is a second thing. That you need to watch few basic lectures which I'll be giving it to you. So as I said, you if you are from science background, so we'll be forming a group of you people, and on the basis of that group, we'll be interacting with you all. Okay? So science background, it is possible, but you have to work little more. So remember this. So if you are targeting December 2021 attempt, I'll tell you everyone कि अगर आप सोच रहे हो कि सर मैं साइंस बैकग्राउंड से हूं, सर मैं अभी ये चालू कर रहा हूं, तो क्या मैंने करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो पहला आंसर आपको दे दूं कि बेटा जी डिसंबर 2021 यही वाला अटेम्प्ट आपको टारगेट करना है. द रीजन इज वेरी सिंपल, क्योंकि आपका लॉस कुछ है ही नहीं. क्या लॉस है बताओ मुझे? अगर आप ये अटेम्प्ट देते नहीं हो तो भी आपका ये अटेम्प्ट तो वेस्ट ही जाने वाला है, राइट? मई 22 का देने वाले, तो आपको मैं क्या बोलूंगा कि डिसंबर 2021 इज द बेस्ट अटेम्प्ट, यू कैन गो एंड गिव अ ट्राई. क्योंकि अगर आप पास हो जाते हो तो देन देयर इज नथिंग फॉर यू टू वरी. तो कुछ बच्चे बोलेंगे सर कॉन्सेप्ट्स वीक रह जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा. कॉन्सेप्ट्स अगर कुछ भी वीक नहीं रहेंगे, यू ऑल विल बी स्टिल डूइंग वेल एट इंटरमीडिएट. द लॉजिक इज वेरी सिंपल, क्योंकि इंटरमीडिएट में बेटा जी 8 सब्जेक्ट है और फाउंडेशन के सिर्फ 2 सब्जेक्ट कैरी फॉरवर्ड होते हैं. एक होता है अकाउंट्स और एक होता है लॉ, और लॉ का भी बहुत छोटा पोर्शन. You don't have to worry much कि इंटर में कैसे क्या होएगा वगैरह वगैरह. ग्रुप कब बनेगा? ग्रुप बनने के लिए बेटा जी एज एंड वेन वी गो रेगुलरली, आपकी रिसीट्स देखकर और आपका मार्कशीट देखकर फिर आपको ऐड कर दिया जाएगा. एग्रीड? तो ये मैं इस बार साइंस बैकग्राउंड का ग्रुप बनाऊंगा, और इस ग्रुप के थ्रू वी विल बी हेल्पिंग यू आउट इन केस यू हैव गॉट अ क्वेरी. तो साइंस बैकग्राउंड का स्टूडेंट जो मैंने अभी तक देखा है, वो बता दूं कि ये बच्चा डरता बहुत है, इसलिए तकलीफ होती रहती है. एंड दैट इज द रीजन we are little worried for the science background students. Otherwise, they do really wonderful. So, nothing is impossible for them as well. Alright. Now, let's go on, friends. And we are going to now start with the introduction of your syllabus today. So boys and girls, I am requesting you all, can you please write down this syllabus for you all. ये syllabus आपको लिख लेने का है. Okay, here we go. So syllabus ये रहा राजा बेटा जी. I will just zoom in. So the first name of the topic is theoretical framework. सभी लोग बच्चे लिखेंगे पहले इसको. Quick, open a notebook and write down the syllabus, because इसके basis पर अभी मैं आपको analysis दूंगा और कौन से topic पर आपको ज्यादा importance देना है. अच्छा, 11th 12th में जो marks मिले उसको जितना जल्दी भूल जाओ उतना आपके लिए easy होगा और अच्छा होगा. So start writing down the syllabus and 11th 12th को भूल जाना. तुम बोलोगे सर ये तो 11th 12th में भी था. भाई साहब थोड़ी बहुत help हो जाएगी 11th 12th में था तो, but 11th 12th में होने की वजह से ये सोचकर मत चलना कि आप हो जाओगे. So theoretical framework पहला वाला है. ओल्ड स्टूडेंट्स को देखना है क्या? मैंने कहा था कि नहीं देखना है. दिस इज ओनली फॉर द न्यू स्टूडेंट्स. आज की बैच, ये जो अभी बैच चल रही है, दिस इज ओनली फॉर द न्यू स्टूडेंट्स. आई हैव वेरी क्लियरली सेड दिस. तो थेरेटिकल फ्रेमवर्क, अकाउंट्स बोले तो एंट्रीज, बिल्कुल सही. फिर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, यू कैन कॉल इट एज. राइट डाउन नेक्स्ट, कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड रिसीट्स. Contingent assets and contingent liabilities. Then you have got recording of transactions.
recording of transactions. Then you can write down cash book and bank reconciliation statement. Cash book and bank reconciliation statement. Slow and steadily write down rectification of errors. Rectification of errors. Write down inventories. Next topic, inventories. Next topic is inventories. Then write down concepts and accounting of depreciation. Concept and accounting of depreciation. Going ahead next. Bills of exchange and promissory note. Bills of exchange and promissory notes. Bills of exchange and promissory notes. Next, sale of goods on approval or written basis. Sale of goods on approval or written basis. Sale of goods on approval or written basis. Next, consignment. See, aspirant Omkar, please spam mat karo yaar. I am teaching something right now. Please understand. Consignment. After consignment, write down average due date. Average due date. Then write down account current. Write down account current. Then you have got final accounts. Final accounts. Write down the next partnership. Partnership. Next topic, company accounts. Next topic, company accounts. Then, boys and girls, you have to write down the name of the last topic. It is called as financial statement of not for profit organization. Financial statement for not for profit organizations. So this was the syllabus. Financial statements for not for profit organization. So this is the syllabus. Thank you so much, Jubair Sheikh Saab. Thank you so much. I hope you are doing well. All right, done. अच्छा, अभी मैं आपको एक बात बता दूं कि ये तो हो गया सिलेबस, बट मैं आपको बताता हूं कि आप मुझे एक बात बताइए कि सीरियस लोग चाहिए कि हमें सिंसियर लोग चाहिए. हमारे फाउंडेशन के कोर्स में या सीए के कोर्स में हमें चाहिए एकदम सिंसियर लोग. सीरियस लोग कहां होते हैं? आईसीयू में. राइट, तो मुझे मेरे बच्चे कैसे चाहिए बताएगा कि जो दिन भर खुश रहे.
हंसते रहे, खिलखिलाते रहे, ऐसे वाले बच्चे ही सीए आराम से कर पाते। तो तुम्हें अगर लगता है कि बहुत सीए टफ है, बहुत डिफिकल्ट है, मुझे बहुत सीरियस रहना पड़ेगा, भाई साहब मैं अभी तक का एक्सपीरियंस बता दूं, सीरियस लोग आगे नहीं जा पाते। तो रिमेंबर दैट कि बेटा जी आपको एकदम खुशनुमा रहना, यू नीड टू बी हैप्पी एंड यू नीड टू बी हैप्पी जेन्युइनली, यू सी। ऑलराइट, तो अब हम शुरुआत से जब हम बात करना शुरू करेंगे, एवरी लेक्चर विल स्टार्ट विद अ ब्यूटीफुल स्माइल। नाउ आई एम एक्सप्लेनिंग अ फ्यू ऑफ द कॉन्सेप्ट्स एंड रूल्स ऑफ आवर बैच। सो एवरी लेक्चर शुड स्टार्ट विद अ वेरी ब्यूटीफुल स्माइल। सो व्हेन आई से यू गिव अ स्माइल, आई वॉन्ट टू अंडरस्टैंड हाउ यू कैन गिव अ स्माइल। सो गिव मी अ वेरी वेरी ब्यूटीफुल स्माइल और उसी स्माइल के साथ हम आगे बढ़ पाएंगे। Agreed. So you should always remember that your lecture will start with a beautiful smile. Rule number two. Whenever you are studying, the point one is कि हमें हमेशा एक rule ध्यान में रखना है, divide and rule. Divide and rule. What does that mean? Britishers सिखा कर गए थे, हम सीखे नहीं अच्छे से। तो divide and rule इसका meaning क्या है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। Let's see if you can understand that. तो बेटा जी आप ऐसे एक भी व्यक्ति को नहीं मिले होंगे जो हमेशा हारता ही रहा है, और आप ऐसे एक भी व्यक्ति को नहीं मिले होंगे जो हमेशा जीतता ही है। राइट, यू विल नेवर एवर फाइंड अ पर्सन हु हैज ऑलवेज वन एंड यू विल नेवर एवर फाइंड अ पर्सन हु हैज ऑलवेज लॉस्ट। सो रिमेंबर दैट इफ यू कीप कंसिस्टेंटली ट्राइंग देन माय डियर फ्रेंड्स यू विल विन इन द लॉन्ग रन, यू विल विन। तो मुझे मेरे बच्चों से एक ही चीज चाहिए, वो है कंसिस्टेंसी। ऐसे कई बार होता है कि क्लास में फर्स्ट गो में जब टीचर समझाना शुरू करता है तो किसी एक बच्चे को समझ में आ जाता है और एक बच्चे को समझ में ना आए। इसका मतलब यह नहीं कि दोनों बच्चों में कोई ऊपर है कोई नीचे है, हर एक व्यक्ति अपने अलग अलग टाइम फ्रेम में या जोन में रह रहा है। अगर आप ये मुझे बोलना चाहते हो कि सर सभी को एक साथ समझ में आएगा, तो मुझे बताओ क्या सभी की ड्रॉइंग्स एक जैसी है क्या, सभी की हैंडराइटिंग एक जैसी है क्या, सभी की आवाज एक जैसी है क्या, राइट, सभी के एम्स एम्बिशंस एक जैसे है क्या? बेटा जी जब हम अलग अलग टाइप के लोग हैं तो हम कोशिश करते हैं एज अ टीचर कि आपको मेजॉरिटी केस एक गो में समझ में आ जाए। बट बेटा जी इसका मैं कोई दावा नहीं करता कि आपको फर्स्ट गो में हर बार समझ में आएगा। और मुझे ये क्यों बुरा लगता है कि बेटा जी फाउंडेशन के स्टूडेंट्स को ऐसे गुमराह भी किया जाता है कि नहीं भाई साहब ये तो हो जाएगा। अरे हो जाता है मेरे भाई, बट क्या है कि कौन से स्ट्रोक में होगा। तो आपको मैं आज प्रोसेस समझाने आया हूं कि भाई साहब आपको अब आगे जाकर क्या क्या करना है। सो प्रोसेस का रूल नंबर वन ये है कि यू शुड नॉट गिव अप वेरी इजिली, गिव अप नहीं मारना है। कि अगर मैं आपको समझा रहा हूं और अगर आपको समझ में नहीं आया तो इसका यह मतलब नहीं कि धड़ाधड़ क्वेरीज ड्राफ्ट करो। हमारे क्लास का एक सिद्धांत है, रूल है कि मैं आपको कहूंगा कि आई हैव डन विथ नाउ माय होल एक्सप्लेनेशन, इन केस यू हैव गॉट एनी क्वेरी प्लीज लेट मी नो। तो आपको क्वेरी मुझे कब पूछनी है, जब मैं ये कहूंगा कि मेरा एक्सप्लेनेशन हो गया है, उसके बाद में आपने मुझे क्वेरी पूछनी है। एग्रीड, बट भरोसा मानिए ये तय मैं आपको बात बता दूं कि बिना आपके क्वेरी सॉल्व किए मैं आगे नहीं जाऊंगा। बट एट द सेम टाइम अगर आप बाकी के बच्चों का टाइम वेस्ट कर रहे हो तो उस केस में बेटा जी इट विल नॉट बी गुड फॉर द होल क्लास, और सिलेबस ड्रैग करता है, लेट होता है। तो इसके वजह से आपको एक बात बता दूं कि बेटा जी आपको क्वेरीज जो है बहुत थोड़ा सा सोच समझ के फिर पूछना है। ऐसा नहीं कि जो चीज मैंने पढ़ाई हुई है वही चीज तुम पॉटी में चले गए थे तो फिर पॉटी से वापिस आए, अरे सर आपने तो ये चीज बताई नहीं, नलायक गधेड़े, जब पूरा लेक्चर बैठो तब जाके मुझे क्वेरी पूछना, कल का लेक्चर बैठो तो आज क्वेरी पूछना। ऐसा बिल्कुल भी काम मत करना कि आप बिना सोचे समझे क्वेरी पूछ रहे हो। तो बेटा जी एक चीज मैं बता देता हूं कि आई प्रॉमिस यू, यू आर सिटिंग एट ईयर राइट, एंड आई एम प्रॉमिसिंग यू थ्रू माय हार्ट कि मैं आपको हर एक चीज पूरा कॉन्सेप्ट देने की कोशिश करूंगा, एंड एट द सेम टाइम आई विल बी वेरी फेथफुल टू माय प्रोफेशन, आई विल बी कंप्लीटली फेथफुल टू माय प्रोफेशन। क्योंकि मैं ये बिलीव करता हूं कि मुझे मेरी ग्रोथ चाहिए, तो दैट ग्रोथ कैन ओनली कम थ्रू यू। अगर आप अच्छा परफॉर्म करेंगे तो मैं अच्छा परफॉर्म करूंगा, अगर आप परफॉर्म नहीं करेंगे तो मैं कहां से परफॉर्म कर दूंगा, बताइए। आपका रिजल्ट अच्छा आएगा तो ही मैं आगे जा पाऊंगा ना। तो बेटा जी कोशिश ये करना कि बेटा जी इस क्लास को एक डिसिप्लिन्ड मैनर में हम चला पाए। ऑनलाइन में अभी हमारा जो एक्सपीरियंस है उसमें यह चीज हमें पता चली कि कुछ बच्चों का इंटरेस्ट लॉस्ट हो जाता है बिकॉज द क्लास डजंट गो इन द डिसिप्लिन, एंड आई एम गोइंग टू डू एवरीथिंग टू मेंटेन दिस क्लास इन कंप्लीट डिसिप्लिन। सो आई होप यू पीपल विल ऑल्सो एग्री एंड अप्रिशिएट दैट कि हम इस क्लास में डिसिप्लिन और एक मैं क्लास का वो मेंटेन करके रखेंगे। ऑलराइट, सो आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड दिस पर्टिकुलर पॉइंट। सेकंड चीज, इस क्लास में एक्स्ट्रा लेक्चर्स होंगे, अकाउंट्स का सिलेबस वास्ट है, इसके एक्स्ट्रा लेक्चर्स होंगे। अगर आप ये सोच रहे हो कि ट्वेल्थ का सिलेबस, सो भाई साहब ट्वेल्थ का सिलेबस आपने 12 महीने 9 महीने पढ़ा था राइट, और वो सिलेबस भी इससे छोटा था, और राजा बेटा जी ट्वेल्थ में फेल होना बहुत मुश्किल हो गया इंडिया में। मतलब मेरे को तो ऐसे लोगों से जाके मिलना है कि वो भारतीय लोग हैं जो अभी के रिजल्ट में भी
फेल हो गए, मुझे उन लोगों को जाके मिलना है, बट बाकी मैं बता दूं फेलिंग इन ट्वेल्थ इज वेरी डिफिकल्ट। तो अपने ट्वेल्थ के परसेंटेज की पुड़िया बनाकर डाल देना अपनी जेब में, समझ में आ रही है ना बात। ट्वेल्थ के रिजल्ट के बारे में है ना ज्यादा हो हल्ला मत करना, श्योर मेरे को है ना 96% मिले 94% मिले, भाई साहब मेरी बात सुनो, अब क्या बोलने को मत लगाओ यार, तुमको भी मालूम है मुझे भी मालूम है, कई को अभी तुम्हारे माँ बाप को बहुत खुशी होती है और मैं तुम्हारे माँ बाप को कहूंगा कि बहुत अच्छी बात है कि खुशी होती है, बहुत बढ़िया चीज है, बट ये ट्वेल्थ के परसेंटेज मायने नहीं रखते मेरे भाई। मैंने देखा है मेरी आंखों से 94% मिली हुई छोरी फेल हो गई फाउंडेशन में फर्स्ट अटेम्प्ट में, मेरी आंखों देखी बातें बता रहा हूं। क्यों फेल हो गई? क्योंकि वो उस जज्बे में रह गई, क्योंकि ट्वेल्थ का तो क्या रट्टाबाजी के बेसिस पर, हाँ भाई ये फॉर्मेट में आएगा, इस तरीके से लिखना, इस तरीके से लिखना, बात खत्म। सीए में ऐसा नहीं है, सीए में ऐसा क्यों नहीं है मैं आपको बताता हूं। कभी आपने सुना है कि बीकॉम के बारे में या किसी और चीज के बारे में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी या अपने देश के प्रधानमंत्री, राइट, कभी किसी ने कोई ऐसी चीज कही है क्या? तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं, यू जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड दिस, एक दो मिनट दे दीजिएगा मुझे, आपको आवाज शुरुआत में ना आए शायद से, तो अब हम क्या करते हैं आपको आवाज लेके आ जाते, आवाज मुझे पहले ये बताओ कि आवाज आ रही है क्या, फिर मैं आपको ये प्ले करूंगा। आवाज आ रही है क्या मुझे बताओ, कैन यू पीपल लिसन, आवाज आ रही है क्या? देश के इकोनॉमिक सिस्टम के भरोसेमंद एम्बेसडर होते हैं आप, सरकार और टैक्स देने वाले नागरिकों और कंपनियों के बीच इंटरफेस का काम करते हैं, आपका सिग्नेचर देश के प्रधानमंत्री के सिग्नेचर की वो ताकत नहीं है जो ताकत एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के सिग्नेचर की होती है। आपका सिग्नेचर सत्यता की, भरोसे की गवाही देता है। कंपनी बड़ी हो या छोटी, आप जिस अकाउंट पर अपने सिग्नेचर कर देते हैं उस पर सरकार भी भरोसा करती है और देश के लोग भी भरोसा करते हैं। तो बेटा जी क्या बोल रहे थे हमारे प्रधानमंत्री जी, राइट, क्या बोल रहे थे हमारे प्रधानमंत्री जी, आप बताइए जरा मुझे। आप कौन सा कोर्स करने जा रहे हैं मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं और आपको थोड़ा सा इसके बारे में सिंसियरली समझ में आने को होना कि आप क्या करने वाले हो। तो बेटा जी मैं आपको बताऊं कि एक सीए जब व्यक्ति हो जाता है और उसकी साइन जब होती है, राइट, तो कल मान लो आपके सारे पैसे कोई तो कोई बैंक में होंगे, एसबीआई में होंगे, या मान लो किसी प्रोविडेंट फंड में होंगे, एफडी में होंगे, शेयर्स में होंगे। सो बेटा जी मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि राजा बेटा जी कि आपके पैसे कहीं ना कहीं तो होंगे, तो आप जो काम करने वाले हो सीए बनने के बाद में, यू कैन साइन द बैलेंस शीट ऑफ एसबीआई, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यू कैन साइन द बैलेंस शीट ऑफ विजया बैंक, राइट, यू कैन साइन द बैलेंस शीट ऑफ बैंक ऑफ बड़ौदा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो कैन आई नॉट से बेटा जी व्हेन यू आर गोइंग टू साइन द बैलेंस शीट, तो आपको पता है कि आप कितने ही लोगों के पैसों के बारे में गारंटी ले रहे हो कि भाई साहब मैं गारंटी ले रहा हूं कि मैंने इसका ऑडिट किया और ये सब कुछ सही है। आपको आपकी जिम्मेदारी समझनी पड़ेगी, आपको आपकी जिम्मेदारी समझनी पड़ेगी कि भाई जी सीए कोर्स जो है ये आपको एक साइनिंग अथॉरिटी देगा और अगर आप किसी डॉक्यूमेंट पर साइन करते हैं तो लोग आप पर भरोसा रखेंगे कि आप जो कर रहे हो सही कर रहे हो। तो यहां पर ये बात तो छोड़ दो कि पेपर इजी आएगा कि डिफिकल्ट आएगा, मैं तो बोल रहा हूं कि पेपर डिफिकल्टी आना चाहिए। पेपर क्यों डिफिकल्ट आना चाहिए, एकदम कॉमन सेंस की बात है बेटा, कॉमन सेंस लगा कर बताओ कि तुम कल को जाकर किसी प्रोविडेंट फंड की बैलेंस शीट को साइन करोगे और नलायक तू बिना सोचे समझे बिना पढ़े लिखे आगे चला गया, तो अब वहां पर जाके तू साइन कर रहा है और साइन गलत चीज पर कर दिया, तो क्या होगा पता है तुम्हें? तेरा अकेले का नुकसान नहीं है, तू तेरी सैलरी के लिए पूरे देशवासियों की भी बैंड बजा सकता है, क्योंकि अगर आप आपका काम सही नहीं करते हो तो उस केस में लोगों के पैसे वेस्ट हो सकते हैं, लोगों के पैसे में फ्रॉड हो सकता है। तो यहां पर आपको सिखाया जाएगा इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी का मतलब समझते हो, जैसे मिलिट्री में लोगों को सिखाया जाता है इंटीग्रिटी कि आप हमारे दुश्मन से मिलीभगत नहीं करोगे, उसी तरीके से बेटा जी जब आप ऑडिट करते हो तब आपको ऑडिट के लिए सिखाई जाएगी इंटीग्रिटी। हर्षद भाई आपको ये सारी चीजें बताएंगे बताएंगे, बट मैं आपको ये बात बता दूं कि राजा बेटा जी इंटीग्रिटी सिखाई जाएगी, आपको टफ बनाया जाएगा, टफ बनाया जाएगा कि भाई आप एकदम इजीली गिव अप ना करो, आपके पेपर टफ रहेंगे, आपके लॉजिक्स को डेवलप किया जाएगा, आपके एक पर्सनालिटी को ग्रूम किया जाएगा। तो बॉयज एंड गर्ल्स पूरा भारत देश भर के लोग यहां पर ये एग्जाम्स देते हैं और बेटा जी मैं आपको बता दूं रिजल्ट इज अ वेरी
व्हाट आई कैन से कंट्रोल्ड रिजल्ट, तो यहां पर 20% के ऊपर बच्चे पास नहीं होते, राइट। फाउंडेशन में मान लो कि, मान ले कि 100 बच्चे बैठते हैं, तो अराउंड 30 बच्चे पास हुए, 30% 35% रिजल्ट लगा, तो मान लेते 30% पास हुए। अब ये जो 100 बच्चे अपीयर हुए थे उसमें से 30% बच्चे पास हुए, इंटर में यही 30% बच्चे बैठते हैं, और 30% का और 25% अगर मान लो रिजल्ट लग गया, तो 7.5 बच्चे पास हुए एट इंटरमीडिएट, और इन 7.5 बच्चों का अगर मैं मान लू कि 20% रिजल्ट, ये होता नहीं है, मैं बोल रहा हूं कि 20% रिजल्ट, तो 1.5 बच्चा पास हुआ। जिन लोगों ने, 100 लोगों ने अपीयर किया उसमें से फाइनल फर्स्ट अटेम्प्ट में सिर्फ 1.5 बच्चा पास हो रहा है, मतलब राइट 1.5% रिजल्ट कहा जा सकता है सीए का, राइट। तो प्लीज रिमेंबर दैट योर रिजल्ट इज गोइंग टू बी टफ। तो अगर तुम ये सोच के आए हो ना कि भाई साहब मैं तो यहां पर क्लास में करूंगा और आराम से पास हो जाऊंगा, तो बेटा तुम्हारे अंदर मूर्खता की निशानी है। यहां पर क्लास में बैठने से सारे बच्चे पास हो जाते हैं, तो बेटा मैं ऐसा आदमी हूं कि मैं तुम्हारे जाके पेपर लिख के आ जाता भाई। मैं तुमको खुद कहता कि तुम क्लास अटेंड कर लो, तुम आराम से पास हो जाओगे, बट क्लास करने से सिर्फ आप पास नहीं होने वाले। आपको बता दूं, और अगर किसी के पेरेंट्स से बात सुन रहे हैं तो मैं कह दूं कि आपके बच्चे ने रेगुलरली हर रोज पढ़ाई करनी होनी, अगर वो पढ़ाई नहीं करेगा तो मैं आपको दावे के साथ बोल सकता हूं कि सीए में फाउंडेशन ठीक है एक आध बार चल जाएगा, बट इंटरमीडिएट में पास होना मुश्किल हो जाता है। और मैं आपको बता दूं बेटा जी, समय आपका व्यर्थ ना करें बेटा जी, पूरी की पूरी जवानी वेस्ट हो जाएगी आपके इसके अंदर, पूरा का पूरा जिसमें आप करियर बना सकते हो वो वेस्ट हो जाएगी अगर आप सीरियस नहीं हो। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं बार बार कि बेटा जी इस कोर्स में तभी कदम रखना जब आप ये क्लियर हो कि आप पढ़ना चाहते हो। अगर आप पढ़ना चाहते हो, लॉजिक्स के दीवाने हो, अगर आप आगे जाना चाहते हो लाइफ में, राइट, खुद के बलबूते पर, तब जाके इस कोर्स को सिलेक्ट करना। अब मैं आपको और एक चीज बता देता हूं बेटा जी, आपको क्या लगता है आपकी सैलरी कितनी रहेगी एट एन एवरेज? एक सीए जब क्लियर हो जाता है तो एट एन एवरेज सैलरी कितनी होती है शुरुआत में? मैं आपको बता, ज्यादा बड़ी बड़ी बातें नहीं करूंगा, बट मैं आपको बता देता हूं जितना मुझे पता है, 10 लाख के आसपास एक सीए की ये होती है इनकम। जो फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो जाते हैं उनकी बहुत ज्यादा होती है, जो 1-2-3 अटेम्प्ट में हो जाते हैं उनकी अराउंड 10 लाख के आसपास सैलरी होती है, या 10 लाख के आसपास उनकी आमदनी होती है शुरुआत में। देखो अब ऐसा मत कंपेयर करो कि प्रैक्टिस में है तो शुरुआत में कम रहेगी, बाद में आगे जाके बढ़ जाती है। जॉब में है तो 10 लाख है, और अगर कोई सीखना चाहता है दूसरी कोई चीज तो उसके इसमें कम हो सकती है। बट कुल मिलाकर आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू कि 10 लाख एट एन एवरेज अगर हम सभी लोगों का मिलीभगत कर देख ले तो 10 लाख रुपए पर एनम यह सैलरी होती है। अब इस 10 लाख को मैं आपको बताता हूं कि कोई भी व्यक्ति, एक एम्प्लॉयर है वो किसी भी एम्प्लॉई को सैलरी तब तक नहीं देता जब तक ये एम्प्लॉई उसको पैसा कमाकर रिटर्न में नहीं दे देता। ऐसा कभी देखा है कि एम्प्लॉयर कभी एम्प्लॉई पर कोई उपकार कर रहा है? मैंने तो आज तक नहीं देखा कोई एम्प्लॉयर एम्प्लॉई पर उपकार कर रहा है, ऐसा नहीं होता है बेटा। एम्प्लॉयर एम्प्लॉई को तभी रखता है जब एम्प्लॉई के अंदर वो स्किल सेट होता है, जब एम्प्लॉई उसके काबिल होता है तो एम्प्लॉई को रखा जाता है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि बेटा जी एम्प्लॉयर अगर एम्प्लॉय को 10 लाख रुपए कमा कर दे रहा है तो इस एम्प्लॉय ने इसको कितना देने को ना, कम से कम 10 लाख रुपए कमा कर देने को ना, कम से कम मैं कह रहा हूं एट बेयर मिनिमम, ठीक है सर हम समझ गए 10 लाख या 10 लाख के ऊपर भी। तो बेटा जी इस एम्प्लॉयर का कोई तो एक सेटअप रहेगा, कोई तो एक ऑर्गेनाइजेशन रहेगी, कोई तो एक काम करता रहेगा ये, राइट। क्योंकि बेटा जी जब ये एम्प्लॉयर इसको सैलरी दे रहा है तो क्या ऐसे थोड़ी ना कि हवा में बैठकर या पेड़ के नीचे बैठकर काम कर रहा है, ऐसा थोड़ी ना। ये उसको एक कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर कोई एक जगह बनाता है और वहां पर ये सारे लोग बैठकर काम करते हैं। तो बेटा जी समझने की कोशिश करो, अगर एम्प्लॉयर का रेट ऑफ रिटर्न है 20%, मतलब हर एक बिजनेस के अंदर रेट ऑफ रिटर्न होता है 20%, वो एम्प्लॉयर कमा रहा है 20%, वो एम्प्लॉयर अगर वो कमा रहा है तो बेटा जी क्या मैं बोलूं कि 100 रुपए के ऊपर उसको 20 रुपए मिल रहे, तो कोई आदमी अगर कह रहा है कि मुझे 10 लाख रुपए चाहिए तो उसने कितने रुपए इन्वेस्ट करना होना, राइट। सो कैन आई नॉट से 10 × 100 / 20, सो ही हैज टू इन्वेस्ट एटलीस्ट 50 लाख। तो बेटा जी 50 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करेगा तब जाके बेटा जी आपको वो 10 लाख रुपए दे पाएगा। तो समझने की कोशिश करो, सीए को तुम ऐसे बोलते हो ना
आपको मैं बोलता हूं ना कि भाई सीए को 10 लाख रुपए दिए, तो बेटा सीए को 10 लाख रुपए दिए इसका मीनिंग समझ रहे हो कि पीछे अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है तो वो 10 लाख रुपए दे रहा है, तो उसको 10 लाख रुपए पहले कमाने भी पड़ेंगे, और 10 लाख रुपए कमाने के लिए उसको कितना कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, कम से कम 50 लाख रुपए अगर उसका रेट ऑफ रिटर्न 20% है तो। मतलब एक सीए अगर वहीं जाकर बैठता है करता है और उसको जो पे आउट मिलता है, तो बेटा जी उसके पीछे जो बैकग्राउंड में इन्वेस्टमेंट है इट इज एटलीस्ट समवेयर अराउंड 50 लाख रुपीज। तो बेटा जी ये आपके ऊपर भरोसा होता है कि कोई आदमी आपके ऊपर दाव खेलने को तैयार है कि भाई साहब हम तुम्हारे लिए इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, ये दाव खेल रहा है। और जो आदमी 50 लाख रुपए इन्वेस्ट नहीं कर सकता वो आपको 10 लाख रुपए कहां से नकल दे देगा साल साल के, 20% रिटर्न है। तो दिस इज वॉट द काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट विच हैज टू गो इन टू इट एंड देन द पर्सन स्टार्ट्स पेइंग यू। आई होप यू पीपल आर अंडरस्टैंडिंग इट। तो बेटा जी आप कोई छोटी मोटी प्रोफेशन में एंटर नहीं कर रहे हो, तो भगवान के लिए हाथ जोड़कर विनती है, क्योंकि मैं जो अभी पहला मेरा पास्ट का एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पर बातें कर रहा हूं कि आपको आपका 11th 12th में जो किया जैसे मार्क्स मिले उसको बेटा जी यहां पर कंपेयर करना उचित नहीं है, क्योंकि वो कंपैरिजन इसलिए अच्छा नहीं है क्योंकि बेटा जी उधर के ऑब्जेक्टिव अलग थे और इधर के ऑब्जेक्टिव अलग है। वहां पर फेल होना मुश्किल था, यहां पर पास होना मुश्किल है। वहां पर बेटा जी आप आंसर लिख के आ जाते थे तो बेटा जी आपको स्टेप वाइज मार्किंग्स मिल जाती थी, बट अगर एग्जामिनर को यहां पर पता चल गया है ना कि इस बच्चे को नहीं आता है, इसके लॉजिक्स क्लियर नहीं है, तो दे विल नॉट गिव यू द मार्क्स, राइट? सो आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड सो फार। नाउ बॉयज एंड गर्ल्स, इट्स टाइम दैट वी अंडरस्टैंड व्हाट आर द ये बेटा जी मैंने कुछ पेपर पैटर्न आपके लिए एनालाइज किए हुए, जनवरी 2021 तक के पेपर एनालाइज किए हुए, जुलाई 2021 का पेपर एनालाइज करना बाकी है। तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो मई 18, नवंबर 18, मई 19, नवंबर 19, नवंबर 20, जैन 21 एंड जुलाई 21 जो अभी पेपर हुआ वो भी, इन सारे पेपर्स को आपका कवर करा दिया जाएगा, ये क्लास में ही कवर होंगे। और मैं अभी आपको बताता हूं कि बेटा जी टोटली द नेचर ऑफ द पेपर इज क्वेश्चन 1, 2, 3, 4 एंड 5, 6, ऐसे 6 प्रश्न होते हैं। 6 प्रश्नों में से मैं बेटा जी बता दूं कि क्वेश्चन नंबर 1 जो होता है दैट इज कंपलसरी, दिस क्वेश्चन इज कंपलसरी एंड दिस इज फॉर 20 मार्क्स, दिस क्वेश्चन इज कंपलसरी, दिस इज फॉर 20 मार्क्स। द रिमेनिंग 2, 3, 4, 5, 6 इन चारों प्रश्नों में से, पांचों प्रश्नों में से यू हैव टू सॉल्व एनी 4, सो इनमें से कितना, एनी 4। सो हाउ मेनी मार्क्स पेपर यू गेट, यू जनरली गेट क्वेश्चन पेपर ऑफ 120 to 125 मार्क्स। तो मैं आपको वापस बता दूं कि बेटा जी 6 क्वेश्चंस होते हैं, पहला क्वेश्चन 20 मार्क का होता है और बाकी के जो 5 क्वेश्चन है उनमें से एनी 4 होता है, और बात ध्यान रहे कि प्रत्येक क्वेश्चन 20 मार्क का होता है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे सो देर वुड बी 120 to 125 मार्क्स। वाई 125 आई एम सेइंग, आई विल एक्सप्लेन यू ओवर पीरियड ऑफ टाइम। नाउ प्लीज फोकस, द क्वेश्चन नंबर 1 इज जनरली एन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन विच इंक्लूड्स ट्रू एंड फॉल्स, विच इंक्लूड्स यू नो डिस्टिंग्विश बिटवीन, विच इंक्लूड शॉर्ट नोट्स और स्मॉल क्वेश्चन। तो पहला जो क्वेश्चन होता है इट इज फॉर 2 मार्क्स इच, 2 मार्क के आपको यहां पर 6 प्रश्न मिलते हैं, राइट? कभी 6 प्रश्न मिलते हैं, कभी 5 मिलते हैं, कभी 6, 4 ऐसा कुछ भी मिल जाता है। तो बोलने का तात्पर्य यह है कि 2 into 6 ये जो है 4-4 मार्क का एक क्वेश्चन मिलता है और 4-4 मार्क का एक क्वेश्चन मिलता है। सो पहला क्वेश्चन जो होता है वो मैं बता देता हूं कि वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है, ट्रू ऑफ ऑल्स, इट इज लिटिल बिट बेस्ड ऑन थ्योरी ऑल्सो। गो टू द नेक्स्ट, व्हेन यू गो टू द क्वेश्चन नंबर 2 इट जनरली इंक्लूड्स 10 मार्क्स का एक क्वेश्चन या 5 मार्क्स के 2 क्वेश्चंस और 10 और 5 मार्क्स। सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू टेल यू कि आपके ब्रेकअप में यहां पर मैं बता दूं कि कितने टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो हियर वी गो, तो बेटा जी यू विल हैव 10 मार्क्स, 2 मार्क्स, 4 मार्क्स एंड बॉयज एंड गर्ल्स 5 मार्क्स, समटाइम्स 15 मार्क्स और 20 मार्क्स। मैं आपको बता रहा हूं कि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं 10 मार्क के, 2 मार्क के, 4 मार्क के, 5 मार्क के, ये क्वेश्चन का वेटेज होता है एटलीस्ट अराउंड 70% प्लस, और 15 और 20% का वेटेज होता है अराउंड 20%, राइट? तो मैं आपको बोलने की कोशिश यह कर रहा हूं कि पेपर आपका टफ नहीं आता है, पेपर इजी होता है, क्योंकि आप देख लीजिए जिनका वेटेज कम है वो क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं। 70 to 80% इज फॉर व्हाट, दे आर डिवोटेड टू द क्वेश्चंस विच आर बिलो 10 मार्क्स ईच। तो अगर कोई क्वेश्चन 10 मार्क के नीचे आ रहा है तो वो टफ कैसा हो सकता है,
15-20 मार्क का क्वेश्चन समझ सकता हूं कि लंदी है, डिफिकल्ट है. सो बॉयज एंड गर्ल्स, द ऑब्जेक्टिव ऑफ आईसीआई इज नॉट टू आस्क यू डिफिकल्ट क्वेश्चन, बट दे वांट टू टीच यू द होल ऑफ द गैमेट, मतलब पूरा का पूरा सिलेबस को कवर करना चाहते हो पेपर में. इसीलिए बेटा जी दो दो मार्क से लेकर चार चार मार्क तक के क्वेश्चन है. तो ध्यान रहिएगा कि ट्वेल्थ में जो सीख के आए थे, ये ऑप्शन में छोड़ के चला जाता हूं, ऑप्शन में कुछ भी नहीं छोड़ना है. आई रिपीट, इन सीए करिकुलम यू शुड नॉट लीव एनीथिंग इन द ऑप्शन. देखो ध्यान में रखना, आपके मां बाप के ड्रीम्स, आपके ड्रीम्स, ये पूरे सीए कोर्स और इस एग्जाम से जुड़े हुए. आप मुझे बताइए अगर गलती से भी एक आध क्वेश्चन कोई ऐसा आ जाता है कि जो ऑप्शन में छोड़ा था आपने और वो कंपलसरी टाइप में आ गया, या ऐसा हो गया कि वो क्वेश्चन आपको दूसरा जो है वो बन नहीं रहा ऑप्शन वाला, तो बेटा जी आप मुझे बताइए कि यहां पर हु इज गोइंग टू लूज, इट्स यू हु इज गोइंग टू लूज इट. तो मैं बता रहा हूं कि अगर आपको थोड़ा ज्यादा मेहनत करना पड़े ना तो कर लेना. अगर मान लो 100 घंटे की पढ़ाई में अगर कोई आपको कहे कि भाई 10 घंटा और पढ़ ले बट तू श्योर शॉट पास हो जाएगा, और 100 घंटे में अगर मैं ये कहता हूं कि तुम पास नहीं हो सकते शायद से, तो मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं 110 आवर्स पढ़ता ही पढ़ता, मैं चांसेस पर नहीं जीता. तो आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू कि सीए कोर्स का ऑब्जेक्टिव क्या है, कि वो आपका पूरा ओवरऑल सिलेबस कवर कराते हैं पेपर में भी. तो उस केस में ये बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि यू राइट 100 मार्क्स पेपर एंड यू डोंट लीव एनीथिंग इन द ऑप्शन. वन मोर थिंग हियर ऑल्सो वी शुड रिमेंबर कि वॉटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, वॉटर बॉइलिंग पॉइंट क्या है, वॉट इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द वॉटर, इफ यू कुड आंसर मी राइट, लेट मी अंडरस्टैंड फ्रॉम यू, क्या वॉटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है. टन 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 टन. आजकल YouTube भी लेट करने लग गया कि रे, अरे पानी देना रे, पानी देना, पानी देना. तो तुम बोल रहे हो 100 डिग्रीज, वेरी गुड वेरी गुड. तो आपने लिखा 100 डिग्री सेल्सियस. सो लेट मी आस्क यू, सपोज यू आर एट 98 डिग्रीज, so will the water convert into water vapor at 100 degrees, it gets converted into water vapor, but kya aap 98 degrees par usko water vapor mein convert kar sakte ho kya, jaldi se mujhe soch ke bataiye. Can you convert it into 110 degrees, 98 डिग्रीज पर, क्या आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो क्या? आई एम स्टिल वेटिंग फॉर योर आंसर. तो बेटा जी यही आपका सिद्धांत बता देता हूं कि लॉ ऑफ नेचर, लॉ ऑफ नेचर क्या होता है, ये किसी के साथ भेदभाव नहीं करता है. ये तो बता देता है रूल क्या है. रूल ये है कि 98 डिग्रीज पर वाटर बॉइल नहीं होता. तो अगर तुम जाके वाटर को बोलोगे या इस नेचर को बोलोगे, क्या है यार इतनी सी बात नहीं समझता क्या, दो ही तो डिग्री है ना, 98 डिग्री से लेके आया ना, चल चल बॉइल हो जाना, तो वो बॉइल नहीं होगा. इनफैक्ट मैं आपको बता देता हूं 100 डिग्रीज पर इट स्टार्ट्स बॉइलिंग बट इट डजंट बॉइल कंप्लीटली. मतलब अगर आप 100 डिग्रीज पर आकर पहुंच के छोड़ दोगे उसको तो इट इज नॉट गोइंग टू इवेपरेट. तो जब आपको फाउंडेशन से इंटर में जाना है तो जो करना है वो करना है. यू जस्ट के नॉट बी बेगर कि मेरे को दे दो सर, मैं इतना सही पड़ेगा बट मेरे को दे दो सर, ऐसा वाला अगर एटीट्यूड रहेगा तो नहीं चलेगा मेरे भाई. जैसा वाटर 98 डिग्रीज पर बॉइल नहीं करेगा, वो जीरो से लेकर 98 डिग्रीज तक आया, इतना बड़ा सफर करके आया, बट फिर भी राजा बेटा जी इट इज नॉट गोइंग टू बी फ्रूटफुल बिकॉज इट के नॉट गेट कन्वर्टेड इन टू वॉटर वेपर अनलेस एंड अंटिल एटलीस्ट इट इज 100 डिग्रीज एंड यू जस्ट के नॉट टच 100 degrees and come back. You have to stay at 100 degrees for longer. So I am just trying to tell you कि बेटा जी आपको भी अगर foundation से intermediate में जाना है, so whatever is being you know required for the CA course, you have to complete it completely. You cannot just say that you know कि यार इतना तो किया ना सर, फिर पास हो जाने को, नहीं फिर अगला attempt आता है. हमारे यहां पर एक poem है, fight fight never surrender, fight fight never surrender, after May there is November. Where there is a will, there is a way. After November, there is a May. तो बेटा जी अगर इस चक्कर में नहीं फंसना चाहते हो ना, मई नवंबर के, मई नवंबर हमारे मंथ्स होते हैं जब एग्जाम्स होती है सीए की, अगर इस चक्कर में नहीं फंसना चाहते हो तो एक चीज के बाद ध्यान रखिएगा बेटा जी कि आपको यहां पर 100% देना है एंड कोई भी चीज ऑप्शन में नहीं छोड़, ये आज ही गांठ बांध लो, ऑप्शन में नहीं छोड़ना है. डोंट गो इन अ सीए कोर्स लाइक अ बेगर कि मैं इतना किया हूं मुझे पास करा दो.
गया वो दिन। और यहां पर पासिंग परसेंटेज कितना है, 50 मार्क्स इज द पासिंग परसेंटेज फॉर एग्रीगेट, मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको कम से कम 40 चाहिए और सारे सब्जेक्ट्स मिलाकर आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। 50% ऑफ द मार्क्स इज व्हाट यू शुड गेट इट। एंड इसके अंदर आपको बाकी की चीजें बताई देंगे, हर एक फैकल्टी की कौन से दो पेपर एमसीक्यूज बेस्ड होते हैं और कौन से दो पेपर रिटन बेस्ड होते हैं। लॉ एंड अकाउंट्स पेपर आर गोइंग टू बी रिटन पेपर, ऑलराइट, एंड मैथमेटिक्स एंड इकोनॉमिक्स आर गोइंग टू बी एमसीक्यू बेस्ड पेपर, ऑलराइट। सो लेट्स गो ऑन। तो बेटा जी इसका ही एनालिसिस मैं अभी आपको बता देता हूं। तो इफ यू वांट टू टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस यू कैन टेक इट अप। जुलाई का नहीं है बट बाकी का पूरा है। तो इसके अंदर देख लो बेटा जी 20 मार्क्स का इधर ये देखो 70 मार्क्स क्वेश्चंस वर आस्ट, 70 मार्क्स क्वेश्चंस वर आस्ट इन फॉर्म ऑफ 10 मार्क्स, मतलब 7 क्वेश्चन पूछे गए थे 10 मार्क के लिए और 5 मार्क के क्वेश्चन पूछे गए थे 10 एंड 4 मार्क के पूछे गए थे 8। सो इफ यू टेक अप द टोटल विच इज बिलो 10 मार्क्स और 10 मार्क्स, सो आई कैन से 88 मार्क्स पेपर, आई कैन नॉट से इट वाज डिफिकल्ट, इट हैज टू बी इजी, क्योंकि 10 मार्क का क्वेश्चन डिफिकल्ट आता ही नहीं है। नाउ बॉयज एंड गर्ल्स कैन आई नॉट से ईयर 60, ईयर 25 एंड ईयर 8। सो बेटा जी व्हाट वुड बी द अमाउंट, 60 प्लस 25 प्लस 8 विल बी इक्वल टू हाउ मच, 93 मार्क्स, 93 मार्क्स वॉज आस्ट इन द इजी क्वेश्चन, कैन यू प्लीज चेक, मतलब आउट ऑफ 120 मार्क्स यू आर गेटिंग 88 मार्क्स विच आर इजी, 93 मार्क्स विच आर इजी। नाउ लेट्स गो ऑन, 80, 20 एंड 8, यार 108 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था वो इजी था, देन 60, 25 एंड 8। सो बेटा जी कैन आई नॉट से here also 93 marks was asked in form of easy questions, then boys and girls I say 70, 30 and 8, it is 108 marks was the paper which was easy, and boys and girls here 60, I'm sorry, and here I'll say it was 60 marks, 25 marks and 8 marks. So it is again here 93 marks. So beta, what have you understood? Bare minimum 88 marks question were asked on the easy basis. So beta ji, kabhi bhi dhyan mein rakhna, kisi topic mein bhi koi part option mein mat chhodna. क्योंकि आप ऑप्शन में छोड़ोगे वो क्वेश्चन आ जाएगा, क्योंकि ये क्या करते बताया गया, टॉपिक में से भी छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को निकालकर क्वेश्चन पूछते हैं आपको, क्योंकि वो ये नहीं देखते कि राजा बेटा जी आपको डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते हैं कि नहीं आते, वो ये देखते कि आपको सारी चीजें आती है कि नहीं आती, और वो कहीं से भी कोई भी चीज लाकर छोड़ देंगे आपके सामने एंड यू हैव टू सॉल्व इट। सो आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड। के अलावा और एक चीज बात ध्यान में रखना कि द पेपर वुड बी लेंथी, तो ये पेपर लेंथी रहने वाला है, इट इज नॉट गोइंग टू बी वेरी यू नो कि आप जाओगे पेपर में बैठोगे और आराम से हो जाएगा, ऐसा बात नहीं है बेटा जी, दिस पेपर इज गोइंग टू बी लेंथी, सो यू नीड टू डू अ लॉट ऑफ राइटिंग प्रैक्टिस, यू नीड टू गिव अ लॉट ऑफ टेस्ट सीरीज। सो टेस्ट सीरीज के देयर आर टू ऑप्शंस, वन इज there is a test series which is available on SPC, in case you want to have a separate test series you can buy it, but apart from that class mein bhi test series hamari conduct hoti hai aur wo test series ke paper aapko check karke honge, right? jaise aaj ek mock paper hone wala hai hamare old syllabus ke students ka aur uske baad mein 5-7 din baad unka ek paper hone wala jiska checking hoga, aur aise har ek subject ke bare mein aapka hoga aur iske bare mein schedule aapko bata diya jayega. in test series ko aapko motivate karne ke liye is test series ke upar prizes bhi rakhe jate hain, and these prizes are given to you. Alright, so test series भी conduct होगी, और test series I can tell you that it is around 80% responsible for your success. So जितना आपका writing practice है, जितना आप fast लिख सकते हो उतना आपका passing के chances ज्यादा बढ़िया है। इसको इस angle से समझो बेटा जी, simple सा logic है, suppose I tell you that you write down 100 marks का paper and you have to score 50, it is easy, right? So you have to score 50%. But suppose you have written a paper of 80 marks only, so you write paper of either 100 and you have to get actually minimum marks. So beta ji, yahan par you have to get minimum marks is 50. 80 में से भी 50 लिखना है, अगर आप 70 पेपर 70 मार्क्स का लिख के आएंगे तो भी 50 मिलना है, मतलब आप कितना पेपर लिख के आ रहे हो उसके बेसिस पर आपके पासिंग मार्क्स नहीं चेंज हो रहे। सो अगर आप चेक करेंगे, सो 50 डिवाइड बाय 80 इनटू 100, सो यहां पर कितना परसेंटेज आपको लेके आना पड़ेगा, 62.5%।
और यहां पर कितना लेके आना पड़ेगा, 50 डिवाइड बाय 70 इंटू 100, सो इट इज 71.42%। और बेटा जी ध्यान रखना, ये परसेंटेज आपको लेके आना धीरे धीरे मुश्किल हो जाता है, सो प्लीज अंडरस्टैंड दैट कि यू हैव टू राइट फास्ट। आई एम सेइंग यू ऑन द डे वन, यू हैव टू राइट फास्ट एंड यू हैव टू राइट लेजिबल, क्योंकि पेपर लेंदी आने वाला है। मैं आज आपको डे वन को बता रहा हूं, हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर पेपर लेंदी आता ही है, आपको उसको कंप्लीट कर देना चाहिए। तो प्रॉब्लम क्या है कि बच्चा ट्वेल्थ के इसमें फ्लो में रह जाता है, ट्वेल्थ के फ्लो में से आपको बाहर निकलना पड़ेगा। बस ये इतनी सी बात बता रहा था, आशा करता हूं कि आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई। सो कैन वी गो अहेड नाउ। तो ये हो गया था बेटा जी आपके परसेंटेज के बारे में, इसका स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहे तो ले लीजिए, बिकॉज इट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट, राइट। और ये चीज जैसे ही आपका ग्रुप बनेगा तो उस ग्रुप में भी मैं डलवा दूंगा ये सारी चीजों को, बट आप इसका स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहे तो लेकर रख लीजिए। तो जो ब्रेकअप मैंने आपको दिया था वही ब्रेकअप यहां पर भी है कि कितने मार्क्स के लिए क्वेश्चंस आए थे, और अब इसमें से कौन से टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये देख लेते हैं। तो बेटा जी क्या हुआ, सिलेबस शुरुआत में था वो बहुत वास्ट था, एंड देयर आफ्टर द सिलेबस वाज रिड्यूस्ड कर्टेल्ड। सो अब मैं आपको सिलेबस के बारे में बता देता हूं बेटा जी। ये फाइनल चार्ट ये रहा, तो दिस इज द थिंग। अब इसके अंदर बेटा जी मैं आपको बता देता हूं, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, यू कैन राइट डाउन द इंपॉर्टेंट टॉपिक, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर वाज आस्क्ड एवरी टाइम इन ईच एंड एवरी एग्जाम, 10 मार्क्स से लेकर 5 मार्क के लिए। बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट वॉज ऑल्सो आस्क्ड, सो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट करना ही करना है, राइट right? प्रत्येक एग्जाम में पूछा गया। एवरेज ड्यू डेट प्रत्येक एग्जाम में पूछा गया। पार्टनरशिप प्रत्येक एग्जाम में पूछा गया, फोर्थ टॉपिक, राइट। देन एनपीओ ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम दे हैव आस्क्ड यू, फिफ्थ टॉपिक, नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन। कंपनी फाइनल अकाउंट एवरी ईयर दे हैव आस्क्ड यू, सिक्स्थ नंबर का टॉपिक, राइट। तो बेटा जी ये हुए जो हर एक एग्जाम में पूछे गए, और मुझे लगता है कि आगे भी पूछे जाने लगाने वाले। इसके अलावा डेप्रिसिएशन सातवा वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, डेप्रिसिएशन भी पूछा जाता है रेगुलरली। देन अकाउंट करंट ये भी रेगुलरली पूछा जाता है। देन बॉयज एंड गर्ल्स सेल और रिटर्न बेसिस, दिस इज ऑल्सो आस्ट रेगुलरली। सो कैन आई नॉट से इट इज नाइन्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक, एंड कंसाइनमेंट इज द टेंथ इंपॉर्टेंट टॉपिक। सो अगर आप मुझे बताएंगे कि सर विच आर द 10 टॉप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, सो दीज आर दिस 10 टॉपिक्स, सो यू कैन राइट इट डाउन कि पहला वाला टॉपिक है, इट इज वॉट, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, वेरी इंपॉर्टेंट। BRS बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। देन डेप्रिसिएशन, वेरी इंपॉर्टेंट। देन एवरेज ड्यू डेट, पार्टनरशिप, अच्छा मैं फाइनल अकाउंट कैसे छोड़ दिया यार, ये 11th होगा। पार्टनरशिप मतलब आपने जहां पर लिखा था सिलेबस वहीं पर अगर आप चाहो तो आप उसको मार्क करके रख दो। फाइनल अकाउंट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। कंपनी फाइनल अकाउंट वेरी इंपॉर्टेंट। अकाउंट करंट वेरी इंपॉर्टेंट। गुड सोल्ड ऑन सेल और रिटर्न बेसिस वेरी इंपॉर्टेंट। एंड कंसाइनमेंट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो दिस टॉपिक्स विल फेच यू वेरी गुड मार्क्स, और इनको आपको परफेक्ट करना ही करना है। तो हमारे क्लास में भी जब हम टाइम डिवोट करते तो हम कोशिश करते कि जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उनको पहले हम ले लें, और वो टॉपिक्स मैंने पिछली ओल्ड बैच में भी ऐसे ही किया, और आपके बैच के साथ में भी कुछ इसी तरीके से किया जाएगा। उसके वजह से आपकी डे वन से जो टेस्ट सीरीज होती रहती है उसकी प्रैक्टिस रिपीटेडली होने की वजह से आप उसमें पास होने के चांसेस बहुत अच्छे बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अब आपको मैं क्लास के बारे में बता दूं कि क्लास किस तरीके से कंडक्ट होती है। तो क्लास में बेटा जी आप हमको इस तरीके से क्वेरी पूछ सकते हैं, राइट। जैसे मैं आपको बताता हूं कि मेरी फाउंडेशन की बैच है। ए फाउंडेशन के बच्चों अगर तुम में से कोई कुछ बच्चा सुन रहा है तो बेटा जी यार ओपन करो ना ग्रुप को। फाउंडेशन दिख नहीं रहा है, अरे ग्रुप को ओपन कर दो भाई। फाउंडेशन तो दिस इज हाउ इट विल अपीयर देयर, आई होप यू पीपल कैन सी इट नाउ। और सीए फाउंडेशन के ग्रुप को अगर मैं ओपन करता हूं तो ये देखो मेरे साथ बातें करेंगे अभी बच्चे। तो इस तरीके से आप हमसे बात कर सकते थ्रू टेलीग्राम। ओके सो मैं फाउंडेशन के ग्रुप को ओपन कर देता हूं। हेलो नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? हाँ रसगुल्लो, पढ़ाई कैसी चल रही है तुम्हारी? एक ब्यूटीफुल से स्माइल दो। आज शाम को मिलूंगा तुम सभी लोगों को, है ना।
तुम्हारे जो नए दोस्त आए उनका स्वागत करो। अरे मुझे क्या हेलो बोल रहे हो, बच्चों को हेलो बोलो, राइट? सो दिस इज हाउ ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा, उसकी चिंता मत करो। एंड देन आर किड्स आर गोइंग टू चैट फ्रॉम हियर एंड वी कैन रिप्लाई टू यू। ओके, सो आपकी जो कोई भी क्वेरीज होगी वो रिप्लाई कर दी जाएगी यहां से। तो ये ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा। ये ग्रुप बेटा जी सिर्फ रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के लिए है, तो आपको उसके लिए आपकी ये भेजनी पड़ेगी रिसीट आईडी, राइट, फोटोज, और उसके बाद में ही आपको ऐड किया जाएगा। जो नंबर आप बोलेंगे उसके अंदर ऐड किया जाएगा। हर व्यक्ति को इसके अंदर एंट्री नहीं है, तो द वन हु इज रजिस्टर्ड ओनली कैन गेट एंटर्ड हियर। के अंदर कुछ एडमिन भी होंगे, अगर आप बातें करेंगे गलत, कुछ भी क्लास को डिस्टर्ब करेंगे तो आपको इसमें से बैन कर दिया जाएगा। एक दो बार बैन किया जाता है और वापस आपको ऐड भी कर लिया जाता है, बट तीसरी बार में आपको एक बार बैन कर दिया तो फिर उसके बाद में आपको ऐड नहीं किया जाएगा, राइट? सो आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड कि आपका एक ग्रुप होगा। उसके बाद में आपको मैं मेरे नोट्स दिखाना चाहता हूं। तो प्रत्येक नोट्स में क्या होता है, अब नोट्स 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 के बारे में बता दिया जाए आपको। ये देखो आपके नोट्स कैसे होते हैं। तो आपको ऐसी टोटल पांच वॉल्यूम मिलने वाली है। आई रिपीट, पांच वॉल्यूम मिलने वाली। अरे सीए फाउंडेशन की बुक्स देना। हाँ, ये ऐसी आपको पांच वॉल्यूम्स मिलने वाली है। वॉल्यूम नंबर वन, वॉल्यूम नंबर टू, सॉरी फोर है ये, सॉरी, फिर ये वॉल्यूम नंबर टू, ये थ्री और ये फाइव। और इसके अलावा आपको एक छोटी पॉकेट बुक भी मिलेगी जिसका नाम है कीनोट्स। ये कीनोट्स है क्या? अरे कीनोट्स है क्या? कीनोट्स है क्या? ओके, कीनोट्स अभी खत्म हो चुके हैं, मेरे पास नहीं है। बट आपको इस तरीके से पांच बुक्स मिलेगी। और ये पांच बुक्स किस तरीके से होती है तो मैं एक वॉल्यूम आपके सामने ओपन करके दिखाता हूं। तो मान लेते हैं कि गुड सोल्ड ऑन सेल और रिटर्न बेसिस, इसके अंदर जो फर्स्ट पेज होगा वो इंडेक्स होगी। ओके, और इस इंडेक्स के अंदर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इधर लिखा हुआ रहेगा R1, R2, R3। ये हमारे इंटर के कीनोट्स है। ऐसे एक छोटी सी बुक रहेगी जिसको आप समराइज कर सकते हो, ये कलर बुक रहती है। तो समराइज करने के लिए आपको एक बुक मिलेगी हमारी तरफ से। सो दिस इज इट, दिस इज द काइंड ऑफ बुक यू आर गोइंग टू गेट। So now I am saying R1, R2, R3, ये क्या होता है? So this is revision 1, revision 2, revision 3। तो मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर मैं सारे ICI के questions, mock paper के questions, past exam papers, RTP, MTP, model test papers भी अगर कुछ होंगे तो जितने भी questions ICI issue करती है वो सारे questions हम यहां पर cover कर लेते हैं। So बेटा जी एक बार भी आपको ऐसा दूसरी जगह पे जाके बुक कोई देखनी है कि ऐसी कोई जरूरत नहीं है। सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपके क्लास में कवर करा दूंगा, तो आपको उसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। नाउ यू विल हैव क्वेश्चन नंबर क्लास वर्क 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरीके से R1, R2, R3। ये रिवीजन 1, रिवीजन 2, रिवीजन 3 है। आपको कम से कम तीन रिवीजन किसी भी सब्जेक्ट के करने अनिवार्य है, जरूरी है, कंपलसरी है, तो इसके लिए ये दिया हुआ है। तो अब इसमें स्पेशल पॉइंट्स क्या है, जैसे अभी क्वेश्चन नंबर 2 वेरी इजी, तो आपने ये डाल कर रख दिया। फिर यहां पर लिखा वेरी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट, इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट, फिर इधर लिख दिया रिवाइज बिफोर एग्जाम। तो ये आपकी एक समरी शीट हो गई। इस समरी शीट को देखते ही आपको यह पता चल जाएगा कि बेटा जी इस टॉपिक को आपको करना कैसा है और कौन से क्वेश्चन आपको करने और कौन से क्वेश्चन नहीं करने हैं। तो ये आपको क्लियरली समझ में आ जाता है। तो बुक को बहुत ध्यान में रखकर हमने डिजाइन किया है। बेटा जी इसके पहले मैं ऑथर हुआ करता था, एंड इसके पहले मतलब मेरा फर्स्ट जॉब, सो आई वॉज अ ट्यूटर कम ऑथर एंड आई यूज टू वर्क और यूके बेस्ड कंपनी और IFRS। तो वहां पर बेटा जी मैंने कई सारी चीजें साइकोलॉजी की भी पढ़ी, और साइकोलॉजी के बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूं कि आपको एक वकील के जैसे होना है। वकील जब कभी भी कोर्ट में जाता है और जब वो केस लड़ता है, तब वो केस लड़ते वक्त बहुत मुश्किल मुश्किल केस होते हैं, बहुत सारे फैक्ट्स होते हैं, अलग अलग लोगों के फैक्ट्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं कि उनमें से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको समराइज करके एक चिट्ठी पर लिख लेते हैं, और उसके बाद में जो भी उसके नोट्स होते हैं वो उसको फोल्ड करके रखते हैं। तो जब वो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं या कोर्ट में जाते हैं, जब वो उनको फाइट करना होता है कोई केस, तो उस केस में वो उन मेन पॉइंट्स को उद्देश्य कर उस पर बात करते, और वो क्या करते हैं पूरी फाइल होती बड़ी मोटी, उस फाइल के समरी पॉइंट्स ऊपर होते हैं। तो समरी पॉइंट सबसे ज्यादा क्रिटिकल है, इंपॉर्टेंट है। तो आपको भी मैं बता दूं, हमारी पुरानी बैच के बच्चे हैं, बहुत जोरदार बच्चे हैं, राइट,
पहले बहुत शैतानी करते थे, बहुत नलायकपना करते थे, और तुम भी करने वाले, तुम भी साधु संत नहीं रहने वाले, मुझे पता है। तो ये बच्चे बहुत ज्यादा अच्छे से अब चार्ट बना रहे, सारे तो नहीं बना रहे, वो भी नलायक है, बट मैं आपको बता रहा हूं कि डे वन को अगर आपको पास होना है तो चार्ट बनाइए, समरी बनाइए, समरी बनाएंगे तो बेटा जी बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा आपको डिसंबर 11 का अटेम्प्ट, 21 का अटेम्प्ट और मई 22 वाले अटेम्प्ट के पास तो टाइम है, तो उन्होंने भी चार्ट बनाना, चार्ट बनाने से आपको रिविजन बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। ये टिप है बेटा पास होने की। अगर आप ये सोच रहे हो कि हम एग्जाम के पहले कुछ करके पास हो जाएंगे तो आपकी गलत फहमी है। डे टू डे बेसिस पर जो आप स्टडी करते हो उसके बेसिस पर आपके पास होने के चांसेस बहुत ज्यादा प्रबल हो जाते हैं। और पास ही नहीं यार, फर्स्ट अटेम्प्ट में सीए, फिर उसके बाद में आपकी इज्जत, शौहरत, नाम, ये सब चीजें उससे जुड़ी हुई है, क्योंकि सामने वाला आदमी आपको इज्जत देता है जब आपके अंदर कंटेंट हो तो, है ना, ये कॉमन सेंस की बात है। अब नीचे जब हम जाते हैं तो बेटा जी क्वेश्चन यहां पर शुरू होते हैं, ये देखिए इस तरीके से, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द क्लासवर्क, ये क्लासवर्क है। अब इस क्लासवर्क क्वेश्चन के नीचे ऐसा एक बॉक्स बनाया हुआ रहता है, तो प्रत्येक क्वेश्चन के नीचे अगर आपको इसके अंदर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा है तो वो आपको बताना। तो जो मेन इंडेक्स है उसमें कौन से क्वेश्चन रिवाइज करना है, अब इधर आकर आपको लिखना है रिवाइज ट्रांजेक्शन फोर्थ, ट्रांजेक्शन फोर्थ, एडजस्टमेंट ऑफ, एडजस्टमेंट ऑफ गुड्स रिटर्न्ड, ये आपको सारे पॉइंट्स लिखकर रखने। इसके वजह से क्या हो जाएगा बेटा जी, मैं मेरे बच्चों को हमेशा ये बोलता हूं कि क्वेश्चंस आर आंसर्स, क्वेश्चंस आर आंसर्स का मतलब क्या बेटा, क्वेश्चन ही तो बताता है कि क्या लिखना है, अगर क्वेश्चन है ही नहीं तो हम क्या आंसर लिखेंगे और क्या रट्टा मारकर जाएंगे। बच्चे ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं आंसर को। मैं ऐसा व्यक्ति हूं कि आई ऑलवेज फोकस ऑन व्हाट इज द क्वेश्चन आस्किंग यू, जो क्वेश्चन बोल रहा है उसको समझने की कोशिश करो, और ये क्वेश्चन से पढ़कर आप जब इधर लिख देते हो तो जब भरोसा मानिए जिस बच्चे ने मेरी बात ये सुनी वो जब जाके क्वेश्चन पढ़ेगा तो उसको देखकर ही समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या करना है, क्योंकि उसने नीचे पॉइंट्स जो लिखे रहते हैं उससे आप उसको क्वेश्चन को किस तरीके से पढ़ने का इसके बारे में एनालिसिस हमेशा क्लियर रहेगा। तो बेटा जी ध्यान रहे कि क्वेश्चंस आर आंसर्स एंड हेंस यू हैव टू रीड द क्वेश्चंस वेरी केयरफुली, वेरी प्रॉपरली, जितना अच्छे से, जितना प्रेम से, जितना बढ़िया से आप क्वेश्चन पढ़ेंगे उतना इजीली आप आगे बढ़ जाएंगे। ऑलराइट, सो दिस वाज ऑल अबाउट माय बुक्स, और इसके अंदर मैंने आपको बता दिया कि आपको और कोई बुक्स रेफर करने की जरूरत नहीं है, सारी की सारी बुक्स मैं कवर करा दूंगा। और मैं कोई विशाल काम नहीं कर रहा हूं, मैं कोई बहुत भारी आदमी हूं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, मैं सिर्फ इतना काम करता हूं कि जो आपके सिलेबस में वो सारा का सारा चीज मैं ले लेता हूं और वो चीज मैं आईसीआई के बेसिस पर हम कवर कराते पूरा, तो आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं। कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, तो बेटा जी आपने खाना पीना जेवायचं झोपायचं आणि खाना पीना सोना, राइट, और उसके अलावा तुम्हारे डेली कोर्स के अलावा बाकी की चीजें भूल जाओ, जिनका दिसंबर में अटेम्प्ट है भूल जाओ। और अगर मई वाले बच्चे हैं तो ठीक है, तुम प्लान कर कुछ कर सकते हो, छुट्टी ले सकते हो, प्लान कर बाहर जा सकते हो, बट प्लान कर अगर आप बिना प्लानिंग के जाओगे तो आपको वो आदत लग जाएगी और सीए कोर्स ऐसे ही टैकल नहीं होगा। तो वेदर यू आर पेनड्राइव क्लास स्टूडेंट, ऑन ड्राइव क्लास स्टूडेंट्स, लाइव क्लास स्टूडेंट्स, आपको डिसिप्लिन में हर रोज लेक्चर लाइव करने की जरूरत है। अच्छा, कई बार ऐसा होगा कि बेटा जी हमारे यहां पर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम होगी, तो जब टेक्निकल प्रॉब्लम होगी तो हम शायद आपका लेक्चर ना ले पाए, बट उसका कॉम्पेंसेशन हो जाएगा बाय टेकिंग द एक्स्ट्रा लेक्चर। बट मैं आपको एक चीज बता दूं कि बेटा जी इस टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आप हमें ब्लेम नहीं करेंगे। मैं मेरे कोर्स के प्रति, मैं मेरे प्रोफेशन के प्रति बहुत ज्यादा सजग हूं, बहुत ज्यादा जागरूक हूं, और मैं इसको लाइटली लेता नहीं हूं, क्योंकि बेटा जी तुम में से तो एक आध बच्चा फिर भी लाइटली ले लेगा, बट मैं एज ए फैकल्टी कैसे लाइटली ले लूं, क्योंकि आप मुझे बताइए, एक तो इतने सारे बच्चों का करियर हम पर निर्भर है, वो हम पर निर्भर है, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि राजा बेटा जी आपकी ग्रोथ नहीं होगी तो हमारी ग्रोथ नहीं होगी, और आपकी ग्रोथ तभी मुमकिन है जब आप हमारे क्लास के बारे में तारीफ करेंगे तभी। तो यहां पर एसपीसी में एक भी फैकल्टी आपको लाइटली नहीं लेगा, टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेगा, ऐसी भावना कभी मत आने देना कि आपसे पैसे ले लिए तो अब सर छुट्टी दे रहे, ऐसा नहीं है। कई बार हम मजबूर हो जाते हैं, हमारे ओल्ड बैच के स्टूडेंट से भली बात ही जानते हैं कि ऐसा कई बार होता है कि उस केस में लेक्चर नहीं हो पाता, कभी करंट ऑफ हो जाता है इन्वर्टर होने के बावजूद भी, कभी ये करंट ऑफ हो जाता है, कभी ये इंटरनेट नहीं चलता है, राइट, कभी कभी लैपटॉप परेशान करने लगता है, तो देयर कुड बी सम प्रॉब्लम्स, बट आई कैन टेल यू फॉर श्योर अदरवाइज योर एक्सपीरियंस वुड बी वेरी फुलफिलिंग, यू विल एंजॉय अ लॉट, यू विल लर्न लॉट ऑफ न्यू थिंग्स, बट दिस क्लास इज ओनली फॉर योर लर्निंग एजुकेशन। अगर आप यहां पर और कोई भी चीज सोच के आ रहे हो तो फिर गड़बड़ है। अकाउंट्स की क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा, तहे दिल से पढ़ाऊंगा, और मैं हर वो मुमकिन कोशिश करूंगा कि जिससे आपको समझ में आ जाए, बट एट द सेम टाइम क्लास में डिसिप्लिन नहीं रहा तो वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, राइट। डे वन को ही क्लियर कर दिया, तो मैंने ऐसी कोई चीज करी नहीं कि बताया नहीं कि भाई साहब मैं आपको ये बोल रहा हूं कि मेरे क्लास करने से आप पास हो जाएंगे, मैं ऐसा कुछ भी नहीं बोल रहा हूं, आपको रेगुलरली पढ़ाई करनी पड़ेगी तब जाके आप पास होंगे।
टाइमिंग के बारे में बेटा जी आपको धीरे धीरे ये सारी चीजें बता दी जाएगी। कल से आज राज सर की थोड़ी सी तबीयत खराब थी, थ्रोट खराब हो गई थी उनकी, इसलिए राज सर अभी ये लेक्चर नहीं ले पाए। ये एक्चुअली राज सर का स्लॉट था। मैं आपका लेक्चर कल से जब लूंगा तो 5 o'clock लूंगा इन द इवनिंग। आई रिपीट, आई विल बी टेकिंग योर लेक्चर इन द इवनिंग एट 5 o'clock। कल से मेरा लेक्चर 5 o'clock को रहेगा, बट अदरवाइज राजा बेटा जी आपको बाकी के टाइमिंग्स आपके फैकल्टीज बता देंगे, राइट। और आपको उसके अलावा भी हमारे ग्रुप की तरफ से आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। एक दो दिन तक यूट्यूब पर आप लाइव रहिएगा तो आपको और इजीली पता चलते रहेगी, दैट ओके। तो ये रेगुलर टाइम रहेगा, नहीं ये रेगुलर टाइम आपके लिए नहीं है, आपका रेगुलर टाइम रहेगा इन द इवनिंग 5 o'clock, इज दैट ओके। सो इसके अलावा अगर कोई क्वेरी होगी तो पूछ लीजिए, अदरवाइज इट्स टाइम टू से गुड बाय। सर तुम्ही मराठी आहात का? मला मराठी एकदम व्यवस्थित येते बाळा, पण मी मराठी नाहीये, पण माझा जन्म महाराष्ट्राचा आहे, त्यामुळे मी म्हणतो की हो मी महाराष्ट्राचाच आहे। मराठी एकदम व्यवस्थित बोलतो, शुद्ध मराठी बोलतो, मराठी भाषिक आहे, ठीक आहे। अजून काय हवंय सांग। कुछ दिन तक यू विल बी हॅव्हिंग, कुछ दिन तक आपके ये क्लासेस चलेंगे यूट्यूब पर, एंड देयर आफ्टर वी विल बी शिफ्टिंग टू एन एसपीसी ऐप, और एसपीसी ऐप में ये सारी चीजें हम करते रहेंगे। बीसीके और बीसीआर क्लास इसके थोड़ी देर बाद में होगी, राइट। आपको 2 बजे के आसपास क्लास होगी, बीसीए दैट इज बीसीआर क्लास आपकी 2 बजे शुरू होगी, ठीक है। सर अगर ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई तो? हाँ बेटा वो ऑप्शन दिया है हमने, अगर ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई तो आपको बहुत तहे दिल से गले मिलकर आपका स्वागत करेंगे, क्योंकि यार हम भी बोर हो जाते हैं कई बार, तो आपका स्वागत किया जाएगा। बट इसका मतलब ये नहीं कि ऑनलाइन क्लासेस बंद हो जाएगी, ऑनलाइन क्लासेस भी चलेगी ऑफलाइन के साथ साथ, इज दैट ओके। और लॉ की क्लास बेटा जी अभी 1 बजेंगे आपकी लॉ की क्लास शुरू होगी 2 बजे के आसपास। YG गेमर तुम कब पढ़ोगे ये सारी चीजें बता दी जाएगी, अभी कुछ दिन क्लास कर लो आपको पता चल जाएगा, डोंट वरी। लॉ क्लास 2 बजे होगी, आई रिपीट लॉ की क्लास 2 बजे होगी, आपका शेड्यूल बता दूं पूरा। तो 2 से 3 बजे तक आपका बीसीआर रहेगा, 2 से 3 बजे तक आपका बीसीआर रहेगा। साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स को मैं बता दूं, और मैं खुद आपको शब्द दे रहा हूं यहां पर बैठकर कि बेटा जी बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, यू डोंट हैव टू वरी, आई विल टेक केयर ऑफ योर साइंस से कॉमर्स में आपको जो शिफ्ट होना है, माइग्रेट होना, बहुत आराम से करा देंगे, चिंता मत करना, सिर्फ डरना मत और किसी और की बातों पर भरोसा मत रखना। भाई साहब मैं इधर बैठा हूं, तुम मुझसे बात करना, मैं जहां तक पॉसिबल होगा आपसे बात करूंगा, और बोल रहा हूं कि डोंट हैव टू वरी अबाउट दिस, हो जाएगा सब कुछ, है ना। साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट डरना मत, जिनकी इंग्लिश कमजोर है, कोई एक बच्चा पूछ रहा था इंग्लिश कमजोर है तो उनको डरने का है क्या, तो मैं उनको बता दूं कि उनको भी डरने की जरूरत नहीं, बट इंग्लिश को स्ट्रांग करना है। और बेटा अगर मान लो तुम सीए कोर्स करते हो नहीं करते हो, बट ये इंग्लिश की भाषा जरूर सीखना बेटा जी, क्योंकि आने वाले समय में जैसे अभी हम वेबसाइट पे जाते हैं, अगर ऑनलाइन काम करना है तो बेटा जी वो इंग्लिश में होता है, राइट। तो इंग्लिश में आपको चीजें आना जरूरी है, तो इंग्लिश सीखना पड़ेगा भले ही आप कोई भी कोर्स करो। सर मॉड्यूल प्रैक्टिस करना है आपका बुक, बेटा जी दोनों ही चीजें कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट मॉड्यूल पूरा का पूरा 100% मैं कवर करा दूंगा। पूरा अकाउंट्स यूट्यूब पर होगा क्या? नहीं बेटा जी, अकाउंट्स के कुछ लेक्चर्स, डेमो लेक्चर्स यहां पर यूट्यूब पर होंगे, और उसके बाद में यू विल बी शिफ्टेड टू द एसपीसी ऐप, राइट। उसके लिए आपको अगर एडमिशन लेना है तो swapnilpatniclasses.com इस पर जाकर आप एडमिशन ले सकते हो, राइट। या फिर यहां पर एक ये भी रहता है, उसके लिंक भी होते हैं इसके डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां पर भी जाकर देखेंगे तो आप वहां से भी एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। सो विद दिस बॉयज एंड गर्ल्स इट्स टाइम टू से बाय, गॉड ब्लेस यू ऑल, टेक केयर, लॉट्स ऑफ लव, और ध्यान रखिएगा। जाते जाते एक वीडियो दिखा के जा रहा हूं आपको, जो बच्चा इस वीडियो को फॉलो करेगा वही बच्चा आगे जाएगा, तो प्लीज समझने की कोशिश करना कि आपको सीरियस नहीं रहना है, मेरा बच्चा मुझे चाहिए सिंसियर। तो जाते जाते एक वीडियो देखकर जाते जो मैं आपके लिए लेके आया हूं, तो प्लीज इस वीडियो को अच्छे से समझिएगा। Girls, with this video, I just would like to tell you that कि मेरे क्लास में आपको हर एक चीज की छूट है, मस्ती करो, डिसिप्लिन रखना, बस मस्ती करो, आप बातें कर सकते हो, राइट।
तो सीरियस मत रहना, सिर्फ सिंसियर रहना, है ना, एकदम सीरियसली बातें मत करना। बाकी मुझे पता है कि तुम छोटे हो, मैं भी जब तुम्हारी उम्र का था तो कितनी मस्ती किया करता था, मैं तुम्हें बता नहीं सकता, मतलब इतनी मस्ती किया करता था। तो आई एम टेलिंग यू कि आप मस्ती कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मुझे वो बच्चों में जब बचपन दिखता है ना तभी मजा आता है। तो यू आर ऑल फ्री टू इंटरेक्ट विद मी, मस्ती कर सकते हो, बट एट द सेम टाइम डिसिप्लिन नीड्स टू बी मेंटेन्ड। दैट्स इट विद दैट बॉयज एंड गर्ल्स, सो आई एम साइनिंग ऑफ, बाय बाय, गॉड ब्लेस यू ऑल, टेक केयर, खुदा हाफिज़, लॉट्स ऑफ लव, राइट।